अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? ठीक है, खैर से एक न्यू व्लॉग लेके हम आपकी खिदमत में हाज़िर हो गए हैं। अभी हमारा ऑर्डर आया है कियानी से, 2 चिकन कढ़ाई उठानी है और ये देनी है क्या नाम है कोस्तान इनक्लेव में। हमारे पास में है अभी हमने आगे दिया था मुफ्लाई का, तो हमारा बहुत अच्छी सर्विस है उनकी और बहुत ही रेस्टोरेंट है कैंडिडेट अपने व्यक्तिगत। नसीदा लाने